हेलो। हेलो। यस। नमस्कार डॉक्टर साहब। नमस्कार जी। लो बात कीजिए, एक पेशेंट है भाई। लो। हेलो। हेलो। नमस्कार सर। नमस्कार। सर मुझे हिकअप्स की प्रॉब्लम है पिछले लास्ट 7 ईयर से। 7 साल से हिकअप की है? कितने कब जी आता है हिकअप्स? सर 24 घंटे आता है, सोने के बाद बंद होता है और जैसे ही उठता हूँ तो फिर स्टार्ट हो जाता है। अभी भी आ रहे हैं? हाँ जी, अभी भी चल रहा है, कंटिन्यू क्या चल उम्र है रहा आपकी? है। सर मेरी एज होगी 33 ईयर्स। आप पूरे दिन में कितना पानी, चाय और दूध पीते हैं? लिक्विड सर 2 इंटेक? बार तो चाय पीता हूँ, हम्म। 2 बार दूध पीता हूँ हम्म। सुबह और रात को, और हम्म। पानी भी 5-6 गिलास पी लेता हूँ। सुबह उठ के खाली पेट पानी पीते हैं? सर खाली पेट कभी पीता हूँ। और खाने के साथ पानी पीते हैं? हाँ, खाने के साथ तो पानी पीना पड़ता है क्योंकि हिकअप्स आती रहती हैं तो अंदर नहीं जाता खाना, जैसे तो पीना पड़ता है पानी। आपको एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन, सरदर्द कुछ होता है? सर वो हार्ट बर्निंग होती है मुझे, जैसे हिकअप्स आती हैं तो हार्ट बर्निंग तो रहती है। हार्ट बर्निंग वाला एसिडिटी? हाँ, एसिडिटी बहुत ज्यादा जलन होती है, तेजाब बनता है जी। आपकी हाइट और वेट कितना है? मेरी हाइट है 5'9" और वेट सर मेरा लूज हो गया। मेरा 60 था, अब 50 रह गया, 53 के करीब। कितनी? 5'9" की हाइट है? जी 53 वेट हो गया, मतलब अंडर वेट हो गए आप? हाँ, मैं तो पिछले कई साल से अंडरवेट हूँ क्योंकि हिकअप्स चल रही हैं तो। क्या उम्र क्या बताई आपने? सर 33 साल। और 5-6 साल से ये प्रॉब्लम? सर 7 साल हो गए, मैंने सभी जगह दिखा लिया, एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक सब ट्राई कर लिया, कुछ नहीं होता मतलब। अभी ये जिनके पास आए हैं, ये इन्होंने क्या बताया आपको? ये क्या डॉक्टर है, क्या है? नहीं, ये तो मेरा छोटा भाई है, इन्होंने आपका ब्लॉग देखा था यूट्यूब और कोरा जो है उस पे देखा था तो अच्छा वहां अच्छा से अच्छा अच्छा नंबर अच्छा। लिया था आपका। ओके ओके ओके। हाँ, तो दुनिया की कोई चीज काम नहीं कर रही? नहीं सर, मैं कुछ भी काम नहीं कर रहा। मैंने पीजीआई में दिखाया सर, उन्हें साइको डिपार्टमेंट को रेफर कर दिया था, साइकोजेनिक। उन्होंने बताया कि आपको साइकोजेनिक हिकअप्स हैं। साले पागल है। हाँ, तो अच्छा, वहां मुझे से ये मैं बताओ, कुछ नहीं। 6-7 साल पहले आप क्या क्या खाते पीते थे जब ये शुरू हुई है? सर जब मैं 2008 में मेरे को शुरू हुई थी पैसे पहले तो ये 2008 तब। में? तो आप तो 6 जी साल कह रहे हो। नहीं, ठीक होगी थी उसके बाद ना, जैसे मैं बता रहा हूँ आपको। अच्छा। 2008 में शुरू हुई थी मुझे, तो उस टाइम मैं कॉलेज में था, ग्रेजुएशन में था, हाँ अचानक ही लग गई थी। हाँ। फिर मैंने होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लिया था तो 5-6 महीने के अंदर ठीक हो गई थी। अच्छा, हाँ, लगभग 1 साल 5-6 महीने इतना टाइम लगा था तो होम्योपैथिक से आप ठीक हुई। 2008 की कहानी सुनाओ कि 2008 में आप क्या खाते पीते थे? आप खेलते थे या नहीं खेलते थे? खेलते थे तो कितना पानी पीते थे? कभी ज्यादा गर्मी लगे तो ज्यादा पानी पी लेते थे? क्या होता था उस समय की कहानी बताओ। सर अब 2008 2008 में में आपकी एक्टिविटी लेवल पहले तो कितना था? सर एक्टिविटी तो मेरी कमी थी क्योंकि मैं खेल कूद में था नहीं तो। आप स्कूल कॉलेज में कभी खेले कूदे नहीं? नहीं, स्कूल में खेला है बस, वो मतलब कॉलेज में इतनी तगड़ी एक्टिविटी नहीं थी स्पोर्ट्स कुछ स्कूल में भी। क्या खेलते थे आप? क्रिकेट वगैरह खेलते थे बस। थोड़ा बहुत ही, मतलब टीम वगैरह में थे? नहीं, बस ऐसे ही शौक से ही, ज्यादा कम ही खेलते थे, ज्यादा नहीं खेलते थे। अच्छा। ज्यादा नहीं खेलते थे तो फिर आपका पानी का इंटेक उस समय कैसा था? ऐसा होता था कभी कि बाहर से आओ 2-3 गिलास 4 गिलास पी लिया, पूरी बोतल पी ली, हाँ या पानी। कोल्ड ड्रिंक? हाँ, कोल्ड ड्रिंक वगैरह तो पीते थे, काफी पानी वानी भी ज्यादा ही पी कोल्ड ड्रिंक लेते कभी थे। ऐसा भी हुआ कि 1-1, 2-2 लीटर इकट्ठी पी ली? नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ सर। कितनी मैक्सिमम कोल्ड ड्रिंक ली होगी? आधा लीटर तो मैक्सिमम ली दो होगी? गिलास मतलब दो आधा लीटर, गिलास पी ली। 600-700 ग्राम जो होती है एमएल वाली? नहीं, वो भी नहीं पूरी पी पाऊँ तो मैं तो आधी पी ली होगी मैंने वो मैक्सिमम। तो 2 गिलास कह रहे हैं, 2 गिलास में जी 500-600 ml तो आ ही जाता है। चलो, एनीवे। जी। तो कोई जूस वगैरह पीते हो, कोई फ्रूट वगैरह ज्यादा खाते हो, या पानी का इंटेक कम रहता हो? सर मैं तो पानी बहुत पीता हूँ, कुछ नहीं मतलब। आपने 4-5 कहाँ गिलास बोला है मेरे को अभी। सर पूरे दिन में 4-5 वो भी गर्मियों में की बात है सर, ये तो गर्मियों में तो चार इतना। पांच लीटर बोल रहे हो, गिलास बोल रहे हो बार सर बार? गिलास गिलास बोल रहा हूँ मैं सर। तो 4-5 गिलास तो ज्यादा नहीं हुआ ना? हाँ जी। तो आप कह रहे हो मैं ज्यादा पीता हूँ? भाई 4-5 गिलास देख लो आप, गर्मियों में तो बढ़ जाता है थोड़ा। कितना बढ़ जाता है गर्मियों का, बताओ ना। 1-2 गिलास बढ़ जाता होगा बस। पर 1-2 गिलास तो मैक्सिमम। ज्यादा नहीं, 5-6 गिलास तो ज्यादा नहीं कह सकते आप। अच्छा, नॉर्मल है ये। हाँ, 5-6 गिलास। अब मुझे बताओ कब कब पीते हो पानी? सर खाने के साथ मैं कितने गिलास पीते हो? खाना कितना खाते हो? खाना सर 2 रोटी सुबह और दूध 1 गिलास। हाँ। सुबह में खाने के साथ मैं पानी पीता नहीं, उसके बाद हाँ। दोपहर को पीता हूँ पानी, जैसे 10-11 बजे प्यास लगती है तो 9-10 हम्म। बजे हम्म। 1 गिलास पी लिया। फिर सुबह दोपहर को कितने खाना बजे, खा। 1 मिनट है, सुबह कितने बजे उठते हो? सुबह मैं उठता हूँ 7 बजे। क्या करते हो उठ के? उठ के फ्रेश व्रेश होके नहा लेता हूँ बस, फिर चला फ्रेश आराम जाता हूँ। से हो जाते हो?
हाँ जी। अच्छा, फिर नहा धो लेते हो, तो सुबह उठने के बाद फ्रेश हो जाते हो, नहा लेते हो, फटाफट कर लेते हो 1 आधे घंटे में, या कुछ सुस्ताते हो? क्या कह रहे सर? मतलब ये उठने के बाद फटाफट फ्रेश हो जाते हो, नहा लेते हो, या कुछ सुस्ताते रहते हो, बैठे रहते हो, कुछ न्यूज वगैरह पढ़ते रहते हो? नहीं, कुछ नहीं करता मैं। जैसे रूटीन बन जाता है मेरा, अगर एक दिन में 7 बजे फ्रेश हुआ तो नेक्स्ट डे में 7 बजे फ्रेश हो जाऊंगा हाँ, बिल्कुल। वही कह रहा हूँ ना, तो 7 बजे मतलब उठे तो आप 8 बजे तक खा पी, आप नाश्ता कितने बजे करते हो फिर? 8 बजे तक नाश्ता कर लेता हूँ आठ नहाने के बजे बाद। तक खाना खा लिया आपने? खाने में आपने कितना बताया, क्या खाते हो? 2 रोटी लेता हूँ मैं, और और दूध? 1 गिलास दूध बस। गिलास कितना बड़ा होता है? स्टील का गिलास होता है जो गाँव में यूज करते हैं। और कितने सालों से दूध पी रहे हो? मैं तो बहुत सालों से पी रहा हूँ जी। बचपन से ही? हाँ, लगभग जब से मैं घर पे, पिछले 7 सालों से मैं घर पे रह रहा हूँ, हाँ। तो मैं घर पे डेली पी दूध, सुबह और रात को, जब तो बाहर होता हूँ कभी। बचपन में नहीं पीते थे जब स्कूल कॉलेज में थे? हाँ, बचपन में पीता था जी। इतना पीते थे बचपन में, और भी ज्यादा पीते थे? इतना ही था। तो लस्सी और कुछ और पीते हो? वो लस्सी दही कुछ लेते हो? दही लेता हूँ मैं, लस्सी तो लेता नहीं। कितना दही लेते लेता हो हूँ, दही? 1 कटोरी खाने के साथ बस। रोज? हाँ, ये तो कंटिन्यू तो नहीं, लेकिन हाँ डेली सा ही रहता है। तो कभी ये कभी होता सबसे है पहले किसी तो ये दिन में। बंद कर दो, दही और दूध, और ये दूध की जितनी भी चीजें सारी बंद कर दो। अच्छा, बिल्कुल एक बूंद भी नहीं लेनी। ठीक है सर, दही और दूध। हाँ, महीनों के लिए नहीं लेनी, मतलब 2-3 महीने तो नहीं लेनी बिल्कुल भी। ठीक है जी। अब आप चाय किस समय लेते हो? चाय सर, सुबह उठते ही मैं चाय पीता हूँ। 7 बजे फ्रेश होने जी से पहले? जी अच्छा, उसके बाद फ्रेश होने जाते हो? जी। अच्छा ठीक है, तो उसके बाद आप फ्रेश हो गए, चाय भी बंद कर दो, दोनों चाय ठीक है बंद कर सर, दो सारी। ठीक है। अब बात आ गई आपकी नाश्ते की। नाश्ते में आप देख लेना क्या सब्जी लेनी है, क्या लेनी है। अगर परांठा वरांठा है तो पानी के साथ ही खा लो। सर पराठा तो मैं खाता नहीं, रोटी और खाते हो? सुबह सब्जी मेरे पे खाई नहीं जाती। सुबह में चेष्टा सब्जी नहीं करो, खा सकता। कोशिश करो, कुछ करो, बनाओ जी, कुछ सब्जी का, कुछ रात को बना के रख चलिए। लो एक्स्ट्रा, जो भी ठीक है आप करो इसको। ठीक है ठीक सर। है, और खाना खाते हुए सिर्फ 1 गिलास पानी पीना है। और गिलास का अगर फोटो भेज सको तो भेज दो, पर अगर नॉर्मल साइज का गिलास है ना, अगर कहीं से नाप सकते हो, कोई कोल्ड ड्रिंक की बॉटल हो तो उससे नाप लो कि कितने एमएल का है, 200, 250, 300 एमएल से ज्यादा मत हो। ठीक है सर। तो आप सुबह 1 गिलास पानी पी लो रोटी के साथ में। अच्छा उसके बाद में आप ये आपने 8 बजे खा लेते हो यूजली, उसके बाद नेक्स्ट क्या कहते हो, कितने बजे खाते हो? नेक्स्ट तो सर मैं 1 बजे खाता हूँ फिर। 1 बजे, 8 का मतलब हो गया, 1 बजे का मतलब हो गया 5 घंटे का गैप हो गया। उसके बाद उसके बाद रात को 8-9 बजे के बीच में। 1 से 8, 7 घंटे, 8 घंटे का गैप हो गया। तो जो आप बीच में कुछ नहीं लेते शाम को, चाय या कुछ बस बिस्किट? शाम को चाय लेता हूँ मैं, बिस्किट वगैरह कुछ नहीं खाता। सिर्फ चाय लेते हो, बिस्किट वगैरह नहीं लेते? नहीं तो बीच में कुछ और खाते हो, समोसे वमोसे या कुछ छोटी मोटी चीज? ना, कभी कभार हो जाता है, डेली नहीं। मैं डेली कभी बेसिस पे कभार, नहीं मतलब खाता। हफ्ते में एक बार, 2 बारी? हफ्ते में 1 आध बार हो जाता होगा सर। एक आध बार आप काम करते हैं कहीं या घर पर ही? अभी आप कह रहे हो घर पर ही तो होते हो? हाँ, अभी तो मैं सारण, जो मेरा होम टाउन है वहीं पे मैंने कॉन्ट्रैक्ट वगैरह ले रखा, तो वहाँ जाना पड़ता है मुझे। कितने से कितने बजे जाते हो? मैं सुबह 8 बजे से शाम को 6-7 बजे तक आता हूँ। अच्छा, घर में सब है हाँ जी, घर में सब है। और आप सा- परेशान भी हो, तो जो बोलूंगा करोगे? जी हाँ, करूँगा सर। वेट भी बढ़ाना है अब आपका। वेट ये देख लेना, 1-2 किलो और कम हो जाएगा थोड़ा सा, फिर उसके बाद में सोच लेना, क्योंकि आपको एसिडिटी भी है ना, तो एसिडिटी जब भी होती है वो पानी ज्यादा होने से होती है। तो जब पानी कम होगा तो पहले तो आपको एसिडिटी से जब आराम मिलेगा तो वेट 1-2 किलो और कम हो जाएगा। उसके जी बाद में महीने 2 महीने के बाद में जैसे जैसे आपका एसिडिटी से छुटकारा हो जाएगा, ये हिकअप वगैरह से छुटकारा हो जाएगा, तो फिर आपका डाइजेशन इंप्रूव होगा, फिर वेट बढ़ेगा। ठीक है सर। और वे खाना खुना आपको थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा, उसके लिए वो खाना बढ़ भी जाएगा आराम से। अब ठीक है सबसे पहला काम तो आपको ये करना है, हफ्ते में एक बारी जी। खूब जम के पानी पीना है। आपका 5'9" की हाइट है ना, तो आप करीब करीब समझ लो कम से कम 4 लीटर पानी पीना है। 4 लीटर। हर घंटे में 1 गिलास पानी पीना है। ठीक है और सर। अगर 1 घंटे में पानी पी के आपका पूरे 4 लीटर खत्म नहीं हो रहे तो 40 मिनट बाद पी लो, जैसे मर्जी करो, 4 लीटर खत्म करना है, पर एक साथ ज्यादा पानी नहीं पीना, एक बारी में एक ही गिलास पीना है। ठीक है जी। अब वो 45 मिनट बाद दूसरा गिलास पीना है या 1 घंटे बाद, वो आप देख लेना। ठीक है सर। खाने के साथ साथ 1 गिलास पानी जरूर पीना है हमेशा। ठीक है। ये तो करना है हफ्ते में एक दिन। और मेरे ख्याल से अगर आप 5-6 गिलास बोल रहे हो, ये सब जो बोल रहे हो ना, तो जी उसके हिसाब से तो मेरे को लगता है सबसे पहले तो पानी बढ़ा लो, पहले दिन, कल या ठीक अभी है। से बढ़ा लो। ठीक है सर। ठीक है। अब शुरू के दिन जिस दिन पानी बढ़ाओगे उस दिन दिक्कत हो सकता है बढ़ जाए, तो वो जी करना जरूरी है। ठीक है।
उसके बाद अगले दिन सिर्फ आपने 2 गिलास पानी पीना है और खाना सिर्फ 2 बार ही खाना है, 8 बजे और 5 बजे, 6 बजे। और 6 बजे अगर आप आते ही 6 बजे हो तो मतलब तैयार होना चाहिए खाना, फिर आते ही 6 बजे आओ, 6:30 बजे आओ, खा लो, और हो सके तो 1 आधा घंटा पहले आ जाओ। सर दोपहर में नहीं खाना? दोपहर को नहीं खाना बिल्कुल भी। ठीक है सर। ठीक है, तो आपकी जो एसिडिटी की प्रॉब्लम है ना, उससे 2-4 दिन में खत्म हो जाएगी। पहले दिन आपने 1 गिलास पानी पीना है। जी सबसे पहले तो मैंने बता दिया, अभी तो आज और कल तो पानी बढ़ा लो, खूब बढ़ा लो, आज भी जितना पी सकते हो पी लो, और कल भी ठीक। पूरा 4 लीटर पी लेना। फिर परसों से आपने सिर्फ पूरे दिन में 2 गिलास पीना है, ना चाय पीनी, ना दूध पीना, ना दही खाना। ठीक है सर। रोटी खानी है और पानी पीना है, रोटी खानी है और पानी पीना है। ठीक है सर। और अगर आप कर सको तो उसके अगले दिन भी यही कर लेना। ठीक। ठीक है, और अगर नहीं तो उसके अगले दिन 6 गिलास पानी पी लेना। 6 गिलास कैसे पीना है? मान लो आपने 8 बजे खाना खाना है, तो 1 गिलास आपने पी लिया उठते ही, मान लो 7 बजे उठते हो तो 7 बजे पी लो, 1 7:30 पी लो, और 1 8 बजे खाने के साथ पी लो। ठीक है जी। और या उसके अगले दिन 2 गिलास पानी पी लो, कि 1 7 बजे पी लिया और 1 8 बजे खाने के साथ पी लिया। ठीक है सर। और इसी तरीके से शाम को 5 बजे पी लो और 1 खाने के साथ 6 बजे पी लो। ठीक है। तो वो 2 और 3 के बीच की चॉइस आपकी है कि आप कितना कंफर्टेबल हो। मैं ये कहूंगा कि पहले दिन 2 गिलास पानी रखो, दूसरे दिन 4 गिलास रखो। ठीक है सर। उसके अलावा आपके पास जितना टाइम है सुबह का, वो आप जी। 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेटो, 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेटो। और घर में जब वापस आ जाते हो तो आधा 1 घंटा रेस्ट करने के बाद में, खाना वाना खाने के बाद 1 घंटा रेस्ट करने के बाद, जैसे आप 6 बजे आ गए, 6 बजे खाना खा लिया, तो 7 बजे से लेकर आप वॉक एंड रेस्ट चालू कर दो कि 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेटो, 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेटो। अच्छा। तो ये करो और 2 दिन 48 घंटे बाद बताओ कि कितना आराम मिला, कितना नहीं मिला। और ये ठीक है। आपको एक बार हिकअप जाएंगे, फिर उसके बाद दोबारा आएंगे, फिर उसके बाद आपके हिकअप्स कम हो जाएंगे, और धीरे धीरे करके पूरी तरीके से शायद 2 महीने में, महीने 1.5 महीने में जाएंगे। पर आपको एक बारी तो 1-2 दिन के लिए आराम मिल जाएगा, तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि भाई इससे इस तरीके से ठीक कितने हो जाओगे कि नहीं हो जाओगे। तो वो ठीक है। सिस्टम ये होता है ना, ये जो प्रॉब्लम होती है, ये क्रोनिक प्रॉब्लम होती है, ये अंदर तक आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को खत्म कर चुकी है। जी। तो आपको शुरू में तो आराम मिल जाता है 1-2 दिन में, पर उसके बाद में फिर बाकी का थोड़ा बहुत रह जाता है। 50% समझ लो आराम हो जाएगा, 50% रह जाएगा। वो हो सकता है महीना लगे, 2 महीने लगे, 3 महीने लगे, पर वो 100% हो जाएगा। फिर ठीक है। दवाई में चक्कर में मत पड़ना ठीक होने के बाद। ठीक है। मतलब जैसे 2 दिन में आपको आराम हुआ, फिर उसके बाद आप सोचो कि इससे इतना हो गया, बाकी दवाइयों से कर लेता हूँ, दवाइयों से नहीं होता, फिर प्रॉब्लम और बढ़ जाएगी। ठीक है। तो बस इसी को लगातार करते रहो, और मुझे कोशिश करो परसों जब आप छोड़ोगे तो एक बार बता, शाम तक बताओ कि आपको कितना आराम हुआ, परसों ठीक है शाम सर। तक। ठीक है, परसों शाम को कॉल करूंगा। हाँ और ठीक। सर वो 4 लीटर जो पानी कहा था आपने, वो कब कब शुरू करना है वो? अभी कर दो कुछ, उसमें से 4 लीटर तो नहीं आज होगा, तो 2 लीटर अभी पी लो और 4 लीटर कर पी लेना पूरे दिन में। ठीक है सर। तो आपका पानी की जो कमी होगी शरीर में वो हो जाएगी, और आप जब पानी पीना शुरू करोगे तो आपको थोड़ी थोड़ी देर में पेशाब आना शुरू हो जाना चाहिए। अभी ना भी शुरू हो तो 3-4 घंटे बाद आपका ये हाल हो जाना चाहिए कि आधे आधे पौने पौने घंटे में पेशाब आ रहा है। सर क्योंकि गर्मी बहुत हो रही है तो पसीना चलाता है, तो पेशाब इसलिए भी कम आता है गर्मियों में। अब नमकीन ज्यादा तो नहीं खाते? हाँ नमकीन मुझे ज्यादा पसंद है, नमक नमकीन ज्यादा। बिल्कुल नहीं खाना। ठंडा पानी पीते हो? हाँ जी, फ्रिज का पानी पीता हूँ। हाँ, दूसरा काम ये करना है कि फ्रिज का पानी नहीं पीना, आपको रूम टेम्परेचर का पानी पीना है, एकदम ठीक सीधा। है। आप समझ लो और नलके से निकला हुआ पानी, या जो आपका जो दूसरा होता है जो ठंडा नहीं होता, कोई होगा आपके पास वाटर फिल्टर वगैरह, जी। तो बस उससे निकला हुआ पानी पीना है। ठंडा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, आपको मिक्स भी नहीं करना। ठीक है सर। और सर मैं स्मोकिंग भी करता हूँ। स्मोकिंग कितनी करते हैं? स्मोकिंग डेली 4-5 सिगरेट। कोई बात नहीं, उसको अगर कम कर सको, 1 आधी कम कर सको तो कर लेना, ना करो तो कोई बात नहीं। मेरे ख्याल से तो आप पानी को ये सब रेगुलेट करोगे तो थोड़ा सा एनर्जी लेवल बढ़ेगा, थोड़ा सा बेटर हो जाएगा, तो हो सकता है 1 आधी सिगरेट कम हो जाए। ठीक हो है सके सर। तो छोड़ देना, वो बात की बात है, पर उससे इसका फर्क नहीं, उससे इसका इतना ज्यादा रिलेशनशिप नहीं है। ठीक है सर। परंतु छोड़ सको तो अच्छी बात है, बाकी आपकी जी मर्जी ठीक है। है। ठीक है, ठीक है सर। और कुछ और ड्रिंक वगैरह? सर ड्रिंक भी ओकेजनली। मतलब रोज तो नहीं है? कितने दिन, हफ्ते में कितने दिन? सर महीने में एक हाँ एक ठीक दो है, बार। अभी तो नहीं पियोगे ना 2-4 दिन? अभी तो नहीं पीता सर मैं। ठीक है, फिर आप मेरे को परसों बताओ। सर मुझे ये रूटीन एक बार आप व्हाट्सएप कर सकते हैं इसी नंबर पे सर? आपसे जो बातचीत हुई है उसकी रिकॉर्डिंग भेज देता हूँ 15-20 हाँ आधे घंटे बाद। ठीक है सर, थैंक यू सर।